स्टॉप स्टॉप। पत्थर नहीं जा रहे, हम जा रहे हैं। पत्थर वहीं पे वहीं है। चलो फॉरवर्ड भाई, थोड़ा हल्का आगे बैठो। बाहर बाहर बाहर। ओके स्टॉप। चलो फॉरवर्ड, एक साथ। एक साथ चलाओ, एक साथ एक साथ। चलाओ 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 एक साथ। ओके स्टॉप स्टॉप ऐसे नहीं होता। जो मेन पार्ट है ना राफ्टिंग का वो बंद है। मैंने क्या बोला था शुरू में, ये फैमिली सेक्शन है। हाँ पानी ज़्यादा है ना अभी। मज़े लेने आने चाहिए यार, मज़े लेने आने चाहिए। फॉरवर्ड। स्टॉप स्टॉप। पैरों को लूज कर लो, अभी पैर लूज निकाल लो। अभी साइड चेंज करना है, कर सकते हैं, ठीक है।